गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सभी अपनी इंग्लिश बुक ओपन करें और अपन आज साउंड ऑफ ओ, फोनिक साउंड ऑफ ओ की एक्सरसाइज फिल करेंगे। ओके, COT कॉट, LOG लॉ ऑग लॉग, DOG डॉग डॉग, POT पॉट, DOLL डॉल, JOB जॉब जॉब जॉब। तो अपन ये एक्सरसाइज फिल करते हैं। BOX बॉक्स, FOX फॉक्स, DOLL डॉल, COT कॉट, POT पॉट। अपन ने O क्यों फिल किया है यहाँ पे? क्योंकि अपन फोनिक साउंड ऑफ O पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? फोनिक साउंड ऑफ O, इसलिए यहाँ पर O फिल कर रहे हैं। आया सभी को समझ? अब अपन मैच करेंगे। ये क्या है? BOAT बोट। बोट क्या होती है? नाव जो पानी में चलती है। COW काऊ, काऊ यानी गाय। DOG डॉग, BOOK बुक। सभी को पढ़ना आया? जैसे कि LOG लॉग लॉग, DOG डॉग डॉग, JOG जॉग जॉग, HOG हॉग, क्योंकि H को ह बोलते हैं। FOG फॉग फॉग, क्योंकि F को फ बोलते हैं। F को क्या बोलते हैं? फ। B को क्या बोलते हैं? अच्छा बताइए, सभी ने फोनिक साउंड तो लर्न किए होंगे, तो बताइए सभी B को क्या बोलते हैं? ब, BOAT बोट। T को क्या बोलते हैं? TOP टॉप। सभी को फोनिक साउंड्स अच्छे से लर्न करना है, सारे लेटर्स A to Z। ओके स्टूडेंट्स, और घर पर रीडिंग करना है सभी को। थैंक यू।